अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीन, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। छींक आए तो क्या कर रहे हैं? बेहतर ये है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन या अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल कहे। सुनने वाले पर वाजिब है कि फ़ौरन यरहमुकल्लाह कहे और इतनी आवाज़ से कहे कि छींकने वाला सुन ले। जवाब सुनकर छींकने वाला कहे यगफिरुल्लाहु लना वलकुम। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि जो कोई छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हालिन कहे तो वो दाढ़ और कान के दर्द में कभी मुब्तला नहीं होगा। मुसन्फ़ इब्न शिबा के अंदर मौजूद है, सफ़ा 15 के अंदर, हदीस नंबर 30,430 है। मोहतरम सामीन, मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आप इस हदीस के ऊपर अमल करेंगे। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो।